नमस्कार, मैं वैशाली। आप देख रहे हैं खबर झारखंड डिजिटल। चलिए रुक करते हैं आज की खास खबरों की तरफ। रांची रेल मंडल के डीआरएम जसमीत सिंह बिंद्रा ने चांडलमुरी रेलखंड के तिरुलडी रेलवे स्टेशन का निरीक्षण किया। इस दौरान उन्होंने रेलवे यार्ड समेत अन्य विभागों का निरीक्षण किया। वो विशेष सैलून से तिरुलडी स्टेशन पहुंचे थे। डीआरएम के निरीक्षण के दौरान रेलवे की पुलिस और अधिकारी मुस्तैद दिखी। अपने निरीक्षण के दौरान उन्होंने अधिकारियों को कई जरूरी दिशा निर्देश दिए। इससे पहले उन्होंने लेटेमदा, बकारकुड़ी, झिमड़ी, गुंडा बिहार रेलवे स्टेशन का भी निरीक्षण किया। तिरुलडी स्टेशन का निरीक्षण के बाद डीआरएम सुईसा, तोड़ाग और इलू स्टेशन का निरीक्षण के लिए रवाना हुए। रांची रेल मंडल के सीपीआरओ निशांत कुमार ने डीआरएम के निरीक्षण को रूटीन निरीक्षण बताया। सीपीआरओ निशांत कुमार ने क्या कहा, ये सुनते हैं। आज यहाँ पर मंडल के प्रबंधक आए अपनी टीम के साथ और निरीक्षण किए। तिरुलडी स्टेशन का सेक्शन का प्लेस इंस्पेक्शन हो रहा है और यहाँ पर जो भी काम चल रहा है उसके बारे में जायजा लिया जा रहा है। जो भी सेफ्टी पैरामीटर्स को देखा जा रहा है, तो ये रूटीन इंस्पेक्शन वो हम लोग कर रहे हैं। बिल्कुल डीआरएम सर ने इंस्पेक्शन किया, वहाँ पर देखा जो भी प्रॉब्लम्स है उसको सॉर्ट आउट करने के लिए अधिकारियों को निर्देश दिया गया है।